घूमे पर आबे वो घूमे पर आबे ना, घूमे पर आबे वो घूमे पर आबे ना। मोर गाँव में मड़े हवे देखे बर आबे, आबे तेरानी कुछ करके बहाना। मोर गाँव में मड़े हवे देख। जय जय छत्तीसगढ़ संगवारी, आज है हमारे गांव का मड़ी संगवारी। आप सबको झल्ला झारा झारा मिलता है, हम घर आके खाओ मड़ी हो। और रात का पंथी नाचा घलो हवे, रात भर चलही प्रतियोगिता, रात भर दिन का नौ निकल जाही। 2 दिन के तिहार है हमारे गाँव में। कहाँ भाई खाली खाली लगा। മനസ്സോയി പതന്തി അടിക്കിടും മാമനടക്കി പത്തളട്ടം ടം പത്തളട്ടം ടം പത്തളട്ടം ടം പുതുസാ ഒരു വെപ്പം മുഴക്കിത് കുടിച്ചാ ഒരു വെപ്പം വടിക്കിത് വേട്ടി വന്ന് സേലയത്താ കട്ടി വിട്ട് സിറ്റി തവിക്കിത് മാലകം ടം മഞ്ചലകം ടം മാറ്റ് അടിക്ക് മംഗളകം ടം ഓലകം ടം ഒഴുപ്പിട്ടം ടം ഓങ്ങി തട്ടിക്കും കുട്ടി ഘട്ടം ടം മാലകം ടം മഞ്ചലകം ടം മാറ്റ് അടിക്ക് മംഗളം। सब घर में अभी लिख ले से अच्छा कैसे बोरी कहाँ खा था यहाँ से पूरा गंवा गंवा खा है ले कितना रुपये पाऊँ जलेबी 40 30 रुपये ले लेते गरम है ना। आओ घर मन में तो संगवारी हो रात हो गए निपोर के देख सकते हो हम कहाँ खाते कुआं तीर में बैठ के खाते भैया आ गए जगह पर आए हो। कैसे बाची कुछ नहीं खवाएगा तो दिखा सकाला भाभी है तो संगवारी हो रात करके नज़ारा दिखाता हूँ हमारा गाँव का देख सकते हो नज़ारा पूरा अभी तक भरा हुआ है। ये साइड देख सकते हो संगवारी हो।
काफ़ी ज़्यादा भरा हमारे